दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि जब हम अपने स्मार्टफोन या प्रोफेशनल कैमरे से फोटो खींचते हैं तो क्लिक या खिंच की आवाज क्यों आती है। आज के डिजिटल जमाने में जहाँ सब कुछ साइलेंट हो सकता है तो यह आवाज क्यों रखी गई। चलते जानते हैं इसके पीछे का सच। पुराने जमाने में कैमरे में आवाज कोई रिकॉर्डिंग नहीं थी। असल में कैमरे के अंदर एक मैकेनिकल शूटर होता है। जब आप फोटो खींचते हैं तो यह शटर तेजी से खुलता है और बंद होता है ताकि रोशनी सेंसर तक पहुँच सके। वह जो खिंचिक की आवाज़ है वो इसी शटर के खुलने की फिजिकल आवाज़ है। अब आप बोलेंगे कि भाई मेरे फ़ोन में तो कोई शटर ही नहीं है, फिर भी आवाज़ क्यों आती है। इसे कहते हैं स्क्यूओमार्फिज्म। आसान भाषा में कहे तो हमें बचपन की आदत है कि फ़ोटो खींचने पर आवाज़ आती है। अगर आवाज़ ना आए तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि फ़ोटो क्लिक हुई है या नहीं। इसलिए कंपनियों ने जानबूझकर नकली साउंड इफेक्ट को डाला है। इसीलिए हमें खिंचिक या क्लिक की आवाज़ आती है।